बढ़िया कमाल की माफी क्या लगता है ये कोई भी जो सिंगल गेम आपको लेने आना चाहिए किस तरीके कैसे खेलना सीधा सीधा बल्ला मिलाना है और ये देखिए इस्लामिक स्टील में ये सबसे ज़्यादा तरीके थी और यही कारण बना है ये यही कारण इतनी बढ़िया नज़र आ रही है अगर आपको खेल को नहीं आता है शॉर्ट बॉल आपको पता है कि आंखों को प्रेशर डालेगी तो देखिए फुटबॉल देखिए कितना बढ़िया पूरा पैर लंबा या तो आगे में बैक को पूरी का पूरा इस्तेमाल करते हुए ये ट्रांसफर बिल्कुल आगे लेके जाते हैं वेट कितना बढ़िया ट्रांसफर होता है कि पीछे ही खेलते हैं बैक को और वो फास्ट फुटबॉल